अस्सलाम वालेकुम भैया, लाइक वगैरह कर दिया करें। ये इमरजेंसी से चेक करवाने के लिए बुलाया गया था। आगे मैं जाता हूँ। आगे से सर्विस की पोजीशन मतलब ख़राब थी, मतलब सर्विस होने वाले थे, एसी बंद हुए पड़े थे। कस्टमर कहते भाई मैंने 1 महीना पहले एसी इंस्टॉल करवाए हैं, तो ये कैसे गंदे हो सकते हैं। मैंने कहा भाई ये आपके सामने है। जब उसने देखा ये पोजीशन वाकई ये काफ़ी गंदे थे, वो प्रॉपर तरीके से जो है ना सर्विस करके ये आपके सामने सर्विस दिखा रहे हैं। फिर इसको ये बिल और गंदा था पहले, ये भी आपको दिखा रहे हैं सर्विस इसको कर दिया है। तो बहुत प्रॉपर तरीके से इंस्टॉल दोबारा कर रहे हैं। थैंक यू सो मच।